एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा रे होबाकु जाउथिबा वर्षा विषय संभावना रही एवं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केउं जिला पई केते प्रतिशत वर्षा पई वार्निंग जारी कर जायछि एवं एही वर्षा ओडिशा रे केते दिन रहिबो तनै वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहा फल रे लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे अत्यधिक मात्रा रे वर्षार संभावना रही सेपरि ट्विन सिटी कटक एवं भुवनेश्वर पई यह अत्यधिक मात्रा वर्षार संभावना रही बेले कटक पई येलो वार्निंग सहित भुवनेश्वर पई ऑरेंज वार्निंग जारी कर दैछि। तेबे वर्षा केते दूर संभावना रही एवं एही वर्षा ओडिशा रे अत्यधिक मात्रा हेबो बोली जणा पड़िछि। एही वर्षा को समान रखी आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला पई वार्निंग जारी कर दैछि। सेपरि भुवनेश्वर पई रेड वार्निंग अलर्ट जारी करथिला बेले कटक पई येलो वार्निंग जारी कर दैछि। सेप्टेम्बर 23 तारिख अथवा आज मयूरभंज और केन्दुझर जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कर दैछि। पाणीपाग केन्द्र पक्षर यह सूचना मध्य मिली एही दुईटी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा सहित पवन वेग घंटा प्रति 40 ରୁ 30 किलोमीटर बेगर रही जमापड़ी। सेपरि सेप्टेम्बर 24 तारिख किछि जिला येलो वार्निंग जारी कर सेपरि सेप्टेम्बर 25 तारिख सबु जिला येलो वार्निंग जारी कर किछि जिला गुड़िक गोटी किंबा दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और झटका पवन 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर घंटा प्रति रही जमापड़ी। सेपरि 26, 27 एवं 28 तारिख में किछि जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होगा बोली जमापड़ी। सेप्टेम्बर 29 तारिख ରୁ 1 तारिख पर्यंत पागरे बड़ धरणर परिवर्तन होई न पारे से बोली आकलन करिछि जलवायु केन्द्र। 26 तारिख जाए समुद्र मध्य को न जावाक मत्स्यजीवी मानक बारण कर अलर्ट रुहतु। तेबे आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुंत आपण अंचल वर्षार परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुंत ताहले चैनल टे को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहा फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्रे रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।